लाडली बहन योजना को लेकर नकुल नाथ का बड़ा दावा है। मध्य प्रदेश के लोकसभा चुनाव के बाद लाडली बहन योजना बंद कर दी जाएगी। कांग्रेस के पूर्व सीएम कमलनाथ के पुत्र नकुल नाथ के द्वारा बताया गया कि लाडली बहन योजना बंद कर दी जाएगी। जैसे ही लोकसभा चुनाव खत्म होगा उसके बाद में लाडली बहन योजना की किस्तें आना बंद कर दी जाएंगी। छिंदवाड़ा से लोकसभा चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी नकुल नाथ ने लाडली बहन योजना को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि लाडली बहन योजना लोकसभा चुनाव के बाद बंद कर दी जाएगी। जो नकुल नाथ ने कहा वह हम आपको सुनाने वाले, तो आप ध्यानपूर्वक सुनिए। चुनाव के बाद इन्होंने तो कहा था कि चुनाव के बाद ये लाडली बहन योजना के तहत महिलाओं को 3,000 रुपए देंगे। अभी तक 1,000-1,200 रुपए मिल रहे हैं और मेरा मानना तो ये है कि लोकसभा चुनाव के बाद लाडली बहन योजना एकदम ठप हो जाएगी। किसान आज बीज और खाद के लिए मारामारी हो रही है और काला बाजारी खुलेआम हो रही है। छिंदवाड़ा लोकसभा चुनाव में एक तरफ जहां बीजेपी मोदी की गारंटी के नाम पर कमलनाथ के किले को ध्वस्त करने का दावा करती है, तो वहीं लोकसभा चुनाव में मोहन सरकार के कार्यकाल को लाडली बहन को ठप होने का ऐलान कर दिया है। सिर्फ मुझ पर ही परिवारवाद के आरोप क्यों लगाए जा रहे हैं? छिंदवाड़ा में कांग्रेस ने फिर सांसद कमलनाथ को मैदान में उतारा है। सांसद नकुल नाथ ने कहा कि बीजेपी उन पर परिवारवाद का आरोप लगा रही है, जबकि भाजपा में ही कई बड़े नेता हैं जिनके परिवार से लोग चुनाव के मैदान में हैं और अलग अलग पदों पर हैं। तो सवाल सिर्फ मुझ पर ही क्यों उठाते हैं, बीजेपी पर क्यों नहीं उठाए जाते? लोकसभा चुनाव के बाद बंद हो जाएगी लाडली बहन स्कीम। लाडली बहन योजना की स्कीम बंद कर दी जाएगी। नकुल नाथ ने खुद सोशल मीडिया पर आने के बाद उन्होंने अपना वीडियो जारी किया और कहा है कि लाडली बहन योजना लोकसभा चुनाव के बाद बंद कर दी जाएगी। नकुल नाथ ने भाजपा सरकार पर सवाल उठाते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश की मोहन सरकार पूरी तरह से विफल रही है। चुनाव में पहले भाजपा ने कहा था कि फसल के दाम ज़्यादा करने के साथ ही लाडली बहन योजना के तहत 3,000 रुपये महीने महिलाओं को दिया जाएगा, लेकिन पात्र महिलाएं अभी 1,250 रुपये हर महीने प्राप्त कर रही हैं। लोकसभा चुनाव तक तो यह स्कीम चलती रहेगी, लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद यह योजना बंद कर दी जाएगी।